हेलो दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? उम्मीद करते हुए अच्छे होंगे। तो देखिए दोस्तों, मैंने इसको परसों रिपेयर किया था, ठीक है दोस्तों। तो इस पे मैंने क्या कि रिपेयर किया था दोस्तों। तो देखिए ये जो हम लोग का पोटेंशियोमीटर था, तो ये हम लोग का टूटा हुआ था, ठीक है दोस्तों। ये हम लोग का दो हम्म, तो इसको देखेंगे आज दोस्तों। तो मैंने इसको उस दिन का मैंने चेक किया था, तो ये हम लोग का एक आईसी का स्पीकर जो नहीं बज रहा था, ठीक है दोस्तों। तो वही देखेंगे देखेंगे ठीक है। तो कौन सा नहीं चल रहा था दोस्तों? तो ये जो आईसी है, ये वाला, ये तो हम लोग का चल रहा है, लेकिन ये वाला हम लोग का आईसी नहीं चल रहा है, ठीक है दोस्तों। लेकिन मैंने वोल्टेज भी चेक किए थे इस फिगर के जो दोनों वायर पे, तो हम लोग का एक ग्राउंड पर रख के एक हम लोग का इस जगह पे चेक कर रहे थे, तो कोई भी हम लोग का 9 वोल्टेज करके आ रहा था, ठीक है दोस्तों। तो जितना देखिए मैं आपको दिखाऊंगा, समझाऊंगा भी, ठीक है। जो आईसी यदि खराब रहेगा तो वो भी रिपेयर करेंगे, और जो आईसी यदि सही रहेगा, कोई सा भी जगह पर फॉल्ट यदि आ जाएगा तो वो भी रिपेयर करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए, तो सबसे पहले मैं आपको देखिए इस जगह पे मैं स्पीकर लगा के मैं चेक करवा देता हूँ, ठीक है। तो इससे हम लोग का कोई भी साउंड आ रहा नहीं, ठीक है दोस्तों। तो वो देखते हैं। तो सबसे पहले मैं इस जगह पे मैं कनेक्शन इसको कर लेता हूँ एक ही स्पीकर के लिए, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों, ठीक है। तो अब देखिए, तो अब इस पे देखिए ये हम लोग का इनपुट का वायर है 12 वोल्ट का, ठीक है। तो वही मैं आज इस पे सप्लाई देता हूँ, इसको देखिए एडेप्टर से, ठीक है। तो मैंने इसको सप्लाई, तो देखिए ये हम लोग का हमिंग क्यों कर रहा है दोस्तों? तो देखिए इस जगह पे हाथ देने से हम लोग का रुक जाएगा, और इस जगह पे जो कनेक्शन कर देंगे ना, तो ये हम लोग का हमिंग रुक जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो आपको, तो देखिए इस जगह पे देखिए दोस्तों, इस जगह पे मैं आपको मान के चलिए देखिए, तो देखिए इस जगह पे आपको सुनाई तो दे रही होगा हमिंग का, ठीक है। इस जगह पे आपको सुनाई दे रहा होगा, ठीक है। तो इस जगह पे देखते हैं दोस्तों, उस जगह पे, ठीक है। तो इस जगह पे देखते ये हम लोग का हमिंग कर रहा है नहीं, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, ये हम लोग का हमिंग कोई भी साउंड नहीं कर रहा, ठीक है दोस्तों। ये हम लोग का दिक्कत है इस पे, ठीक है। देखिए कोई भी साउंड नहीं कर रहा। तो अब इसको रिपेयर कैसे करेंगे दोस्तों? तो देखिए, अब तो आईसी भी खराब भी हो सकता है, व ऑडियो भी खराब भी हो सकता है, ठीक है। मतलब हम लोग का ऑडियो इस जगह पे हाथ देने से नहीं चल रहा है। अब वोल्टेज भी खराब हो सकता है, ठीक है। कोई सा भी खराब हो सकता है, कोई भी दिक्कत नहीं। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको चेक करवा देता हूँ, ठीक है। तो ये रहा हम लोग का मल्टीमीटर। मैं इसको इस जगह पे मैं पकड़ूंगा ऐसे, एक ग्राउंड लूंगा इस जगह पे, ठीक है, बोर्ड पे। तो देखिए इसको मैंने देखिए एक जगह पे ग्राउंड पे रख लिए हैं, ठीक है। तो ये जो आईसी है, तो ये हम लोग का आईसी सही है, ठीक है दोस्तों। तो मतलब देखिए इसमें हम लोग का दो प्रिंट देखने को मिलेगा, दो वायर, ठीक है। तो हम लोग का एक स्पीकर के लिए है, मान के चलिए, ठीक है। तो एक स्पीकर का कितना वोल्ट दिखाना चाहिए, सॉरी मैंने बजट और पे, तो आपको 20 रेंज पे रखना है, ठीक है। तो देखिए इस जगह पे देखिए कितना वोल्ट है दोस्तों। तो मान के चलिए हम लोग का 9 वोल्ट इस जगह पे दिखा रहा है, ठीक है दोस्तों। तो इस पे भी सेम होना चाहिए इस जगह पे, देखिए, ठीक है। देखिए 9.20 के करीब दिखा रहा, ठीक है। तो इस पे भी हम लोग का सही है, ठीक है दोस्तों। देखिए मान के चलिए ये हम लोग का है, तो इस जगह पे कितना वोल्ट दिखा रहा है वो भी देखते हैं। तो ये हम लोग का इस जगह पे, इस जगह पे 17 वोल्ट दिखा रहा है। तो ये हम लोग का मेन वोल्टेज हम लोग का 17 वोल्ट दिखा रहा है, ठीक है। तो वो आपको समझ में चाहिए, ठीक है। तो मेन वोल्टेज हम लोग का 17 वोल्ट दिखा रहा है। तो इसका हम लोग का हाफ हाइफ आएगा, मतलब इस जगह पे देखिए 17 के 9 वोल्ट तो नहीं होगा, ठीक है। तो ये हम लोग का 18 वोल्ट रहने से हम लोग का 9 वोल्ट हो जाता, ठीक है। तो इस जगह पे ज़्यादा ही दिखाई देगा कम। तो मान के चलिए हम लोग का 9 वोल्ट इस जगह पे है। तो मैं आपको कैसे दिखाऊँ? तो मैं थोड़ा जो नहीं करूँगा, देखिए देखिए इस जगह पे देखिए कितना दोस्तों, ये हम लोग का 9 वोल्टेज है। मान के चलिए हम लोग का 9 वोल्टेज, इस पर भी 9 वोल्टेज, देखिए इस जगह पे तो हम लोग का सेम सेम वोल्टेज आ रहा है। तो वैसे आपको चेक कैसे करना, देखिए इस जगह पे चेक करना है, इस पे तो हम लोग का सेम सेम आ रहा है ना। एक प्रिंट पे हम लोग का 9 वोल्टेज, दूसरा प्रिंट पे 9 वोल्टेज। तो वैसे ही हम लोग का सेम इस जगह पे आना चाहिए, ठीक है।
तो इसी का कितना है, तो ये हम लोग अप डाउन क्यों कर रहे हैं दोस्तों, वो हो सकता है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं स्पीकर का वायर भी चेक इसी कर लेता हूँ, निकाल देता हूँ। ठीक है, तो ये हम लोग का वायर भी इसका जो वैल्यू है ना, तो इस स्पीकर पे आ जाएगा। ठीक है, तो आप सोच लेना कि ये खराब है, কিন্তু हम लोग का खराब भी नहीं होता जल्दी से ऐसे। ठीक है, तो इस जगह पे कितना है, 8.93 करीब आ रहा। ठीक है, इसमें भी सेम है। ठीक है, तो देखिए तो 3-4 वोल्ट आपको कम ज़्यादा हो सकता है। ठीक है, तो आपको देखिए इस स्क्रीन पे कम आ रहा है, इस स्क्रीन पे देखिए। ठीक है, तो इस जगह इस स्क्रीन पे हम लोग का पूरा 9 वोल्ट आ रहा है। तो इस जगह पे आपको सोचेंगे कि हम लोग का आईसी खराब है, तो नहीं आईसी नहीं, आईसी हम लोग का सही होना चाहिए, मैंने जितना पता है। ठीक है, तो ऐसे ही मैंने बहुत सारे जो 44 है ना, तो मैंने रिपेयर किए हैं। ठीक है, ये तो यदि नहीं देखे तो इस डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप उस जगह पे जाकर देख सकते हो। ठीक है, तो मुझे लगता है हम लोग का आईसी तो हम लोग का सही है, कोई सा भी वोल्टेज डाउन है क्या, तो देखते हैं। इसका मेन वोल्टेज इस जगह पे है, तो इस जगह पे कितना आ रहा है, 17 वोल्ट आ रहा है। ठीक है दोस्तों, तो ये हम लोग का प्रिंट सही है। तो देखिए सबसे पहले देखिए दोस्तों, इस जगह पे जो प्रिंट जो है ना, तो इस जगह पे मैंने परसों मैंने रिपेयर किया था, तो इस जगह पे शॉर्टिंग दिखा रहा था। ठीक है दोस्तों, उसका वजह से भी आईसी भी खराब हो सकता है। ठीक है, तो इस जगह पे देखिए दोस्तों, आईसी खराब होता तो हम लोग का ओवर हीटिंग नहीं होता। ठीक है दोस्तों, तो ये हम लोग का ओवर हीटिंग नहीं हो रहा है, यदि खराब रहता तो ओवर हीटिंग होता है। सॉरी, ठीक है, मैंने सर देखिए इस जगह पे हम लोग का प्रिंट पे, इस जगह पे इस जगह पे देखिए, इस जगह पे हम लोग का कैपेसिटर लेके शॉर्टिंग है, किंतु ये भी एक स्पीकर का नहीं, इस जगह पे चाहिए। तो एक काम करिए दोस्तों, इतनी हम लोग का बोर्ड थोड़ा पूरा पुराना दिखाई दे रहा है, तो इस जगह पे पहले स्टेप बाय स्टेप आपको जितना प्रिंट है, तो इस जगह पे देखिए, इस जगह पे थोड़ा प्रिंट डिसोल्डिंग लग रहा है। ठीक है दोस्तों, तो इस जगह पे थोड़ा आप सोल्डिंग कर देना। ठीक है, तो उसको करके देखते हैं, ये यदि हो जाए तो अच्छा बात, मतलब फिर से चेक करेंगे स्टेप बाय स्टेप। ठीक है, तो सबसे पहले मैं इसको निकाल देता हूँ कनेक्शन, तो मैंने ऑफ कर दिया। तो इस जगह पे मैं थोड़ा पेस्ट लगा लूँगा और इस पर सोल्डिंग करूँगा। ठीक है दोस्तों, तो आप भी कर लेना। इस जगह पे तो मैं वोल्टेज चेक किया, तो ये हम लोग का वोल्टेज तो सही दिखा रहा है, तब पर भी हम लोग का कोई भी साउंड नहीं आ रहा। ठीक है, तो डिसोल्डिंग कहाँ लग रहा था दोस्तों, तो मैंने नहीं दिखाया, सॉरी। तो इस जगह पे हम लोग का डिसोल्डिंग लग रहा है। ठीक है दोस्तों, इस जगह पे डिसोल्डिंग दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो मैंने आपको नहीं दिखाया, मैंने पेस्ट भी लगा ली है, अब दिखाई भी नहीं देगा। ठीक है, तो इस जगह पे मैं सोल्डिंग कर लेता हूँ। तो मैं सभी पिन पे सोल्डिंग करूँगा, एक पिन पे नहीं। ठीक है, तो ये हो गया दोस्तों। ठीक है, तो इस जगह पे हम लोग का हो गया। तो मैं एक नोकीली चीज़ लेके इस जगह पे जो बीच में है, तो उस जगह पे मैं कर लेता हूँ, कोई भी एक दूसरे से शॉर्टिंग तो नहीं है ना। ठीक है, इससे से आपको कर लेना है, शॉर्टिंग नहीं रहना चाहिए, शॉर्टिंग रहने से हम लोग का ऐसे भी ये हम लोग का सही है दोस्तों। ठीक है, तो अब इसको देखते हैं स्पीकर लगा के, स्पीकर पे लगा के देखते हैं। चलिए कंटिन्यू मोड पे रख लेते हैं बस इसको, मल्टीमीटर को। ठीक है, इस जगह पे फोकस कीजिएगा।
तो ये हम लोग का शॉर्टिंग है, तो मैं इस जगह पे शॉर्टिंग करके देखता हूँ। ये हम लोग का कोई भी शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा, ठीक है। तो हम लोग का देखिए, इस जगह पे आपको वायर भी चेक कर लेना, ठीक है। ये वायर भी खराब भी हो सकता है, ठीक है। तो मैं चेक कर लेता हूँ वायर को, हम लोग का वायर सही है ना नहीं, ठीक है। तो वायर हम लोग का सही दिखाई दे रहा है, ठीक है दोस्तों। ये हम लोग का शॉर्टिंग क्यों दिख रहा है, ये हम लोग का स्पीकर अभी कनेक्शन किए हैं ना, तो इसलिए हम लोग का शॉर्टिंग दिखा रहा है स्पीकर, ठीक है दोस्तों। ओम्स दिखाएगा, आपको पता ही है ओम्स किसको बोलते हैं। तो अब देखते हैं इसको चला के, तो इस पे देते हैं हम सप्लाई। तो मैंने इस पे दे दी सप्लाई दोस्तों, ठीक है। तो देखिए ये हम लोग का सॉल्व हो चुका है, ठीक है दोस्तों। देखिए, तो देखिए इस जगह पे आपको पता चल गया होगा दोस्तों, इस जगह पे हम लोग का डीसोल्डिंग हुआ था, तो इसलिए हम लोग का सॉल्व हो गया, ठीक है दोस्तों। तो हम लोग को कोई भी ऐसी की दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए, जैसे एक कारण आपको इस जगह पे मैंने दिखाई दे रहा था पहले से, ठीक है। तो इस जगह पे देखिए इस स्क्रू पर लगा लेना है एक आईसी पे, ठीक है। तो इस जगह पे स्क्रू नहीं दिए गए हैं, तो मैं इस जगह पे स्क्रू कस लेता हूँ, आईसी भी खराब भी हो सकता है, ठीक है दोस्तों। देखिए ऐसे, तो सबसे पहले आपको जो सेट है ना, इसको सेट बोलते हैं, ठीक है। तो इसको सेट को ऑफ कर लेना, मतलब ये शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है। तो देखिए अब हम लोग का कोई भी दिक्कत नहीं है, ये हम लोग का हो गया दोस्तों, ठीक है। तो अब इस पे देखते हैं सॉन्ग, तो सॉन्ग प्ले करते हैं हम इस जगह पे। तो आपको कैसे, सॉन्ग तो प्ले नहीं करूँगा, कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा। तो इस जगह पे मैं जो एफएम का जो पैनल पे रहता है ना, तो वही मैं चेक करूँगा हम लोग का अच्छा खासा दे रहा है ना नहीं, ठीक है। तो मैंने इस पे सप्लाई दे दिया दोस्तों, कोई भी इस पे साउंड नहीं आ रहा, ठीक है दोस्तों। इस पे कोई भी साउंड नहीं आ रहा। तो इसको देखते हैं, ये हम लोग का ऑडियो का वायर है, तो मैं इसको दोनों ही निकाल दूंगा ऑडियो का, ठीक है। तो अब जगह हो गया, तो इस पे देखिए कोई भी इस जगह पे हार्मिंग नहीं कर रहा, ठीक है। तो मैं दूसरा भी स्पीकर में कनेक्शन कर लेता हूँ इस पे। तो ये हम लोग का हो गया दूसरा स्पीकर। तो इस जगह पे हम लोग ओनली टच करने पे आ रहा है, ठीक है। अरे इसको भी उस जगह पे आ रहा है, तो मैं इसको थोड़ा देखता, वायर को मैं छील देता हूँ, सॉरी। अब देखिए, तो हमिंग कर रहा है एक ऐसे, ठीक है। ऑडियो को आपको पता ही है, ठीक है। इस जगह पे ऑफ हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इस जगह पे मैं उंगली ऊपर पे जो टच कर रहा हूँ, इस जगह पे देखिए, एक हम लोग का इस जगह पे दो ऑडियो देखने को मिलेगा, एक इस जगह पे ऑडियो, एक इस जगह पे ऑडियो, देखिए, ठीक है। तो देखिए इस जगह पे हम लोग का कोई भी, इस जगह पे जो ऑडियो का जो निशान है ना, तो इस जगह पे कोई भी साउंड नहीं बन रहा है, ठीक है। कोई भी साउंड नहीं बन रहा है, ठीक है दोस्तों। तो देखिए इस जगह पे हम लोग का एक वायर, ये इस जगह पे देखिए एक वायर छूटा है, ठीक है। तो इस जगह पे देखिए, तो इसको सबसे पहले आपको सोल्डिंग करना है इसको, ठीक है। तो ये तो नहीं, ये हम लोग का है, इसलिए नहीं आ रहा क्या कि हम लोग का वायर बहुत नरम हो चुका है ये, ठीक है।
इस जगह पे होगा, ये हम लोग का टोन पोटेंशियोमीटर भी कह सकते हैं इसको, ठीक है। तो मैं इस जगह पे देता हूँ इसको, तो देखिए अब हो गया दोस्तों, ठीक है। एक हम लोग का वायर छोटा था, ये हम लोग का हमिंग कर रहा अभी, ठीक है। ठीक है, तो ये हम लोग का सही हो तो चलिए दोस्तों, मैं इसको सेट कर लेता हूँ इस जगह पे, ठीक है। तो मैं इसको देता हूँ सप्लाई ऑफ कर, तो जगह मैं इसको इस जगह पे सेटिंग कर लेता हूँ। सॉरी, इस जगह पे हम लोग का है, तो इस जगह पे कौन सा वायर छूटा है, एक तो एक हम लोग का है ये, तो एक हम लोग का जो हम लोग का जो ऑडियो का वायर है ना, तो ये हम लोग का छूटा है। कौन सा, देखिए इस जगह पे हम लोग का दो चैनल है, तो एक चलाने के ऑफ करने के लिए, एक चैनल चलाने के लिए, ठीक है। तो वही कनेक्शन इस जगह पे देखिए, इस जो पोटेंशियोमीटर दिए गए ना वही है, ठीक है। तो इसको करते हैं इस जगह पे सोल्डरिंग, ठीक है तो दोस्तों देखिए, अब मेरे ये जो वायर जो दिखाई दे रहा है, ठीक है, तो ये हम लोग का डिसोल्डिंग हुआ था, तो इसको दे देना है आपको ऑडियो के लिए, जहाँ ऑडियो हम लोग का आउट हो रहा है, ठीक है। तो 100 मिनट में यदि नहीं आए तो कमेंट करना, ठीक है। तो मैं आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करूँगा। तो ये वायर हम लोग का है कि इसको, ये जो पोटेंशियोमीटर है ना, देख रहे हैं, ये वाला जो पोटेंशियोमीटर, इस जगह पे ये हम लोग का मेन वॉल्यूम, ये हम लोग का बेस, ये हम लोग का ट्रेबल, और ये हम लोग का एक चैनल ऑफ करने के लिए और एक चैनल चलाने के लिए, ठीक है तो अब हो गया दोस्तों। तो इसको करेंगे अब ऐसे करके, इस जगह पे बोल्ट जो है आपको इस जगह पे स्क्रू आपको कस देना है, ठीक है। तो इसको अच्छा से स्क्रू कस देना है। तो चलिए इसको स्क्रू कस देते हैं, ठीक है। तो ये रहा हम लोग का एक स्क्रू, और इसको ले लेते हैं, ठीक है। तो आपको ऐसा करके आपको पहले पेच करके देख लेना है, ये हम लोग का सही है ना नहीं, ठीक है। चलिए, तो इसको अंदर की साइड दे देना है, अंदर के नीचे की साइड से एक ही देने से हो जाएगा, ठीक है। तो मैं बीच पे दे देता हूँ इसको, तो आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा क्लियर से, तो मैं देखिए, अब देखिए, अब दिखाई दे रहा होगा, ठीक है दोस्तों। चलिए, तो मैं इसको टाइट कर लेते हैं, फिक्स कर लेते हैं, मतलब तब जगह आपको चला के दिखाते हैं, ठीक है दोस्तों। ये हम लोग का बैटरी से चलेगा, इस जगह पर ट्रांसफार्मर कोई भी इस्तेमाल नहीं किए गए हैं, ठीक है। तो आपको अच्छे से टाइट करना है, इसको फिक्स कर देना अच्छा से, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों, ठीक है। तो अब इसको देखते हैं ऑन करके, ठीक है। चलिए इसको देते हैं ऑन, ठीक है दोस्तों, ये हम लोग का सही हो चुका है, ठीक है। ठीक है, तो चलिए, तो सबसे पहले इसको लगा लेते हैं, ये वाला सावधानी से कीजिएगा, पोटेंशियोमीटर
टूटने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं इसको, ठीक है। तो इसको ले लेते हैं। देखिए दोस्तों, ये तो हम लोग का पुराना ही है, तो मैंने दूसरा एम्पलीफायर से मैंने इसको निकाल के रखे हैं, ठीक है। तो इस पे लगाने के लिए, तो इस पे देखिए दोस्तों, ये हम लोग का 12 वाला था ऐसे देखने को, तो ये जगह पे तो मेरे पास 12 वाला है नहीं अभी, तो मैं अभी इस पे छोटे वाला लगा देता हूँ इसको। देखते हैं ये हम लोग किस तरफ से जाएगा इसके अंदर। इस जगह पे एक, तो मैं इसका साउंड ही कम कर लेता हूँ, ठीक है। ठीक है, तो ये हम लोग का हो गया। अब बचाइए, इसको भी कर लेते हैं, चलिए। तो ये भी हो गया। तो देखिए इसे हम लोग कंप्लीट, आप देखने को अच्छा लग रहा है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो इतनी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, नए है तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाना, ठीक है दोस्तों। स्वस्थ रहो, मस्त रहो।